मेरा नाम सारिका है और मैं शामली क्षेत्र से हूँ। आज मुझे बड़ौद में आने का मौका मिला। हमने कुछ समय पहले हमने आंटी जी को प्रोडक्ट दिए थे। आंटी जी की जो समस्या थी वो थी इनके जो पैरों के तलवे थे ना, उनमें काले काले धब्बे थे और इनको पैरों में दर्द भी बहुत रहता था और इनको स्वेलिंग की भी बहुत प्रॉब्लम रहती थी और आंटी जी को ना सांस में भी फूलने की बहुत प्रॉब्लम थी। तो आंटी जी आप खुद बताओ, आपको कितना फ़ायदा लगा है इन सारी चीज़ों? मेरे को तो बहुत फायदा है, बहुत कुछ फायदा। सभी तंदुरुस्ती बिल्कुल बच्चे को और जी मुझे सांस भी कम होता है जब से मैंने ये खाई हो। आप सबसे क्या कहना चाहते हो? खूब खाओ, मुझे करो, स्वस्थ रहो है। स्वस्थ रहो। देखो आंटी जी की इतने सेहत में काफ़ी आराम लगा है। आंटी जी का चेहरा खुद बता रहा है। तो जय वैदिक। देख लो मेरा कितना पड़ा था। जय वैदिक। जय वैदिक।